आपको रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ रहा है कि रिकॉर्डिंग स्टार्ट है, इस तरह कुछ? जी सर, आ रहा है सर। ठीक है, ये जो थ्योरी है इसका हम थोड़ा बहुत कोर्स आउटलाइन डिस्कस करते हैं और फिर क्लास स्टार्ट करते हैं, ठीक है? कि इसमें हम क्या क्या पढ़ेंगे। एक तो ये कि आपका क्लास का टाइम एवरी थर्सडे फ्रॉम 1 PM टू 3 PM, दिस इज़ आवर कोर्स क्लास टाइम। सो एंड व्हाट इज़ द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस कोर्स, दैट व्हेन यू स्टडी दिस कोर्स सो व्हाट यू विल डू। सो आफ्टर दिस स्टूडेंट विल बी एबल टू रन PLC पर इंडस्ट्रियल ड्राइव। That when we study this entire course, you will be able to design to develop a ladder logic program, and due to which you will control your industry systems when you are working in industry, either in generation stations, whatever, but where the PLC has been installed, so you will do works in PLC for the specific industry or for specific organization. The course learning outcome, there we will study two silos that we will cover, that every student must be know. If some of students did not know this, so it means that they have not studied the course, so they have to revise. The first, that every student must be have some knowledge just about electrical drive and PLC. That any layman ask from you that what is electrical drive and what is PLC, or some other person ask from you that what is PLC and what is ladder logic. So every student must be know the basic knowledge about this, that this is PLC and PLC made from this, and we will do programming and ladder logic, some basics every student ko aani chahiye. And the second step is that that you must be able to develop a ladder logic program for PLC. आप इसके काबिल होंगे कि आप PLC के लिए कुछ लेडर लॉजिक प्रोग्राम खुद से डिज़ाइन करें, किसी कोई आपको कुछ टास्क दे दे, सो यू विल बी एबल टू डिवेलप अ प्रोग्राम फॉर हिम। सो दिस इज़ द मेन सिलेबस ऑफ आवर कोर्स, एंड इन योर मिड टर्म एंड योर पेपर, फाइनल टर्म पेपर, वी विल टच दिस सिलेबस। What is the books for this? So the Fundamental of Industrial Drive by B.N. Sarkar, Electrical Motor and Drive, and Automating Manufacturing System with PLC by Hughes, Jack M. Brimingham, K. Brown, Programmable Logic Controller. These are the books I will share some of these book to you, and you will study for PLC course. This is our class policy, that a student must be reached to the classroom in time. Latecomer may be join the class, but not in 10 mark present. So we will mark you present, but this is our policy. Attendance shall be marked at start of the class. In the student filing, secure 71% attendance will not be allowed until final examination. So if they want to, they please mark those students who are below 75%, so we will mark. But
It have some tolerance for you, but not less than 60%. The mobile phone must be switched off in classroom, but when we are online class, so you should on your mobile phone and attend the class mobile phone or laptop. Zero tolerance in cheating and copying any form. When I give you some assignments, so you should to do not copy them. If you are copying, so it means that a marks will be zero for those who are copying. This is our course outline that today we will study PLC overview, input output device, and motor control. So we will study input output devices and some hardware about PLC. And then we will study the relay logic diagram. That what is the relay logic diagram? That is why we study the relay logic diagram, because we will use their switches, which is NO and NC contact, normally open and normally closed. So how they work? So for this, you will study the later the relay logic diagram and PLC programming method. That how methods we will do programming in PLC. But the major portion we will study this, the rules of ladder logic, and all the programming in this course will be ladder logic. Programmable logic gates and function, PLC timer instruction, PLC real world problem solution involve timer, counter, and PLC counter using real world program, mathematical and comparison instruction, flip-flop and register operation, compare jump instruction, and this will be our PLC portion. When you study the PLC, so you will be able to control the electrical drive. So we will define the electrical drive. That what is the electrical drive, the concept, the types, and trends toward this technology. And we will study some motor characteristic, AC and DC, and braking system, and its types. And then we will selection of motor electrical characteristic and mechanical characteristic. So this is the overall course content that we will try to complete in this whole semester. So this is the course outline, and I will share this page in LMS, so you can download or study from the our LMS website. These are the books. I will share these books with you. And let's move toward our first lecture. Industrial drive and PLC, lecture number one. So what is the programmable logic controller? PLC mean programmable logic controller. P stand for programmable and L stand for logic, and controller C mean controller. So PLC, programmable logic controller. And what is the drive? We will study that what is the drive. So a programmable logic controller is special form of microprocessor based controller that use programmable memory to store the instruction and implement functions such as logic, sequencing, timing, counting, and arithmetic in order to control the machine and process. So this is the PLC. This is the main definition of PLC. And what is PLC? PLC आपके साथ एक स्पेशल फॉर्म ऑफ माइक्रो प्रोसेसर है, जो कि माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड कंट्रोलर है. व्हाट इज मीन बाय कंट्रोलर? दैट इट विल कंट्रोल द ऑपरेशंस ऑफ सम मशीन्स. बट हाउ दे विल कंट्रोल? इट विल कंट्रोल
माइक्रोप्रोसेसर बेस्ड सिस्टम। इसका अपना एक मॉड्यूल होगा पीएलसी का, सेमन का पीएलसी होते वो हम लैब में यूज करेंगे सेमन पीएलसी। एंड वी हैव डेवलप बेस्ट ट्रेनर बोर्ड फॉर पीएलसी एंड यूटी नवशेरा, एंड वी विल डू सम लैब्स ऑन प्रैक्टिकली। But practical, we mean that we will develop our ladder logic program in our computer, and when we then we will burn this in our hardware trainer board, and we will check that is our program is okay or not, how they are working. So some of the labs will be practical, and we will do this in our university. The good point is that we will study the theory in our theory class, but in theory class we will study some examples, numerical examples. These examples we will solve in our lab as lab task. So we will we have a real world problems, we will solve them here, and you will be able that how you can program this problem. But is this is working good or not? So for verification we will do this in our lab. So for online simulator we will use Logix Pro software, and for offline simulator we have some software I have installed already in my PC. And this will be connected to our trainer, and we will do some labs on that. So programmable logic controller एक special किस्म के microprocessor based system होते हैं, in which we programmable memory. इसमें आपके साथ एक programmable memory होते हैं जिसमें हम program को लिख देते हैं और store कर देते हैं. And store the instruction, इसमें जो instruction हम देते हैं उसमें store होते हैं. And implement the function, और फिर जब इसमें हम प्रोग्रामेबल डिवाइस में प्रोग्राम लिख ली और जो स्टोरेबल डिवाइस इसमें हम उसको स्टोर करें, देन फॉर एग्जाम्पल प्रोग्रामेबल डिवाइस का मतलब है पी सी, इधर हमारे साथ कुछ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होंगे, इसमें हम प्रोग्रामिंग लिखेंगे और फिर इसको बर्न करेंगे अपनी पी एल सी में, तो इसके लिए एक अपना केबल होगा, इसके जरिए हम इसमें कनेक्ट करेंगे तो इधर स्टोर हो जाएगा, जब स्टोर हो जाएगा तो दिस इंस्ट्रक्शन will implement the function such as logic. By logic you mean what is logic? Comparison instruction, sometime greater or smaller, or logic gates operation, or operation, and operation, exclusive or operation, and sequencing. By sequence mean that and serial, that after that what sequence we will follow. Timing operation, for example we want to open some tape of water for specific time, we will use the sensor. For example if we install entire system that when you bring your hand toward the tape, so it will be open automatically, so they will sense. So sometimes when you want to color a body by a color coloring machine, so by coloring in how many time it will be open for coloring, so it is a timing operation. Counting operation mean that we count the number of people enter to the hall, or any other, for example if you want to when you go to the factory of cold drink, और कोल्ड ड्रिंक में आपको इस तरह कुछ कहे कि ये हमारे साथ एक फैक्ट्री है कि इसमें हम 12 बॉटल को रख देते हैं, फिर इस पे ये सारे एक कन्वेयर बेल्ट पर आकर इस पोजीशन पे एक पोजीशन पे आते हैं, जिस जो पोजीशन पे आ जाए उसको बनना चाहते हैं, तो बनने के लिए हमारे साथ एक ड्रम होता है, इसमें से 12 टेप्स है, इस टेप को ऑटोमेटिकली ऑन हो जाए और इतने टाइम में इसको क्या करें फेल कर दी, इसके ऊपर जाग आ जाएगा, तो जाग बैठने के लिए अब इतना टाइम इसको
रखिए ताकि इसका जग भी बैठ जाए। इसके बाद इस पर आप ढकनी लगा दी, ढकनी भी आप काउंट करेंगे, इट मीन दैट दिस इज अ काउंटिंग ऑपरेशन एंड यू विल डू द अर्थमेटिक ऑपरेशन दैट हाउ एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लीकेशन एंड डिविजन इन ऑर्डर टू कंट्रोल द मशीन एंड प्रोसेस फॉर द कंट्रोलिंग द मशीन एंड प्रोसेस। दैट हमारे साथ जो जितने भी मशीन है ये जो प्रोसेस करते हैं इसको हम इन तरीकों से कंट्रोल करें। सो दिस इज कॉल्ड द पीएलसी। So this is the simple block diagram of PLC. That this is the input. We will do some input, and there will be some output devices. It can take input from sensor, and it will give output to some motors. And how they will control? So through program we will control. And this is our PLC. That all will come here. So this is the simplest definition, and hope you will be able now that to define the PLC. If you ask yourself, "What is PLC?" So, आप इसकी काबिल होंगे कि PLC को define करें. So what is the PLC? PLC is a programmable logic controller, and this is the special form of the microprocessor based controller, and it is used for programmable memory to store the instruction and implement the functions such as logic, sequencing, time, and counting, and arithmetic in order to control the machine and process. So this is the definition of PLC, and now you will able there to define a PLC. Sajid Khan. जी सर, सर इसमें माइक्रो कंट्रोलर यूज होगा या माइक्रो प्रोसेसर सर? नहीं, माइक्रो प्रोसेसर होगा। माइक्रो प्रोसेसर बेस कंट्रोल का मतलब है कि ये कंट्रोलिंग करेगा थ्रू माइक्रो प्रोसेसर। ओके सर। सो द प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर, दिस इज द फर्स्ट ब्लॉक डायग्राम ऑफ पीएलसी। नाउ वी वांट टू सम इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ पीएलसी। सो the hardware of PLC, this is the structure of PLC. In PLC there are input, these are input device, and this is the processor. So the input device and processor are connected through interface. There must be interface, and this is the output. So for processor and output device we have to interface. So this is the interface. And when you process this device, so you will apply the power supply, and there will be a programming device, mean our PC in which the program will be developed, and there will be a program in data memory. This will be in our system, our PLC system, that the program will be run in here. These instructions will be stored here, and this is the communication interface that it will communicate to some other PLCs. If you want to connect some other PLCs, so you will use this communication interface. So typically a PLC system has base functional component of processor unit, some functional component of processor unit, memory, supply unit, input output interface section, communication interface section, and programming device as in the figure 1.4. So this is the structure of a PLC, and it will take input through interface and will give to the output. And how they will take the input, so it will give the command to them, so it will take input, and this is the output data. It will give the output toward the output devices. And this is our communication device, and this is the programmable program in data memory, and this is the programmable device. Programmable device is away. It means that this is our PC.
and these are in one lock. It means that the programmable memory, communication interface, output interface, input interface, and supply, these are in PLC. There will be some unit of input and there will be some unit of output. So this is the main hardware of PLC. So let's discuss all the components used in this diagram. That what is the function of processor, what is the function of interface, input output, what is the function of power supply, and what is the function of communication interface, and so on. So let's start the processor unit. The processor unit or central processing unit, CPU, is the unit containing the microprocessor. The processor unit or central processing unit is a unit containing a microprocessor. Sajid, aapka apna answer idhar bhi mil gaya. Theek hai? That it contains the microprocessor. Ji, sir. This unit interprets the input signal and carries the out to control the action according to the program stored in its memory, communicating the decision as the action signal to the output. This is the main function of processor, that this unit interpret the input signal. ये input signal को क्या करते हैं लेता है and carries the out to the control action. और control action को क्या करते हैं इसके मुताबिक system को control action ये लेता है, ठीक है? According to the program stored in the memory. जो memory में जिस तरह program stored है इसके मुताबिक ये input लेता है और इसके मुताबिक क्या करते हैं आउटपुट जनरेट करता है ताकि कुछ एक्शन को कंट्रोल करे एंड कम्युनिकेट द डिसीजन एज द एक्शन सिग्नल टू बी आउटपुट. और ये सिग्नल, ये जो इसने जो डिसीजन लिया इस पर वो कम्युनिकेट करता है एज आउटपुट सिग्नल टू द आउटपुट डिवाइस. सिंपल कहने का मतलब ये है कि माइक्रो प्रोसेसर, इसका जो प्रोसेसर यूनिट है इसको हम CPU कहते हैं. ये एक माइक्रो प्रोसेसर होते हैं जो कि इनपुट से सिग्नल लेता है. और क्यों सिग्नल लेता है? क्योंकि इसमें प्रोग्राम बर्न होता है, उसको कहते हैं कि आप क्या करें, इनपुट से सिग्नल ले एंड डू द प्रोसेस. इसके मुताबिक इसमें इस पर कुछ प्रोसेस करना है, वो खुद से वो इस पर कर देते हैं. और इसके बाद वो क्या करते हैं, एक डिसीजन जनरेट करते हैं जो कि आउटपुट सिग्नल होते हैं और आउटपुट को प्रोवाइड करते हैं. दिस इज द फंक्शन ऑफ प्रोसेसर यूनिट. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ पावर सप्लाई? So power supply unit is needed to convert the main AC voltage to low DC voltage, 5 volt, necessary for the processor in the circuit in the input and output interface module. This is the main function of power supply, that we will connect our PLC to 220 volt, but there will be a circuitry inside, and you know that how they will convert from AC to DC and low 5 volt. You have already studied this in your electronic, analog electronics, digital electronics, and amplifier and oscillator and some other courses. It means that the microprocessor, for running our system, we will provide the supply, and this supply will be low DC 5 volt. So we will take this from our 220 volt AC, and this is necessary for the processor and the circuit in the input and output of interface module. ये जो module है, इसके जो input है, इसके जो output है, इस पे हम क्या करेंगे, इनको operation के लिए ये 5 volt जरूरी है. तो ये इसका काम क्या होगा, ये power supply करें. Programmable device. Programming device is used to enter the required program into memory of the processor. What is the function of programming device? It will generate, it will develop a program, and this program will be stored in the memory of the processor. So the programmable device will be away from the PLC, and this will be your PC. The program is developed in the device and then transferred to the memory unit of PLC. इधर हम क्या करेंगे, प्रोग्राम को डिवेल्प करेंगे और इस डिवेल्प प्रोग्राम को पीएलसी पे क्या करेंगे, सेंड कर देंगे और फिर पीएलसी हमारे लिए काम करेगा. सो दिस इज द फंक्शन ऑफ प्रोग्रामिंग डिवाइस.
एंड व्हाट इज द फंक्शन ऑफ मेमोरी यूनिट? द मेमोरी यूनिट इज वेयर द प्रोग्राम कंटेनिंग द कंट्रोल एक्शन टू बी एक्सरसाइज बाय द माइक्रोप्रोसेसर इज स्टोर्ड. प्रोग्रामिंग यूनिट क्या होते हैं? ये हमारे साथ माइक्रोप्रोसेसर में एक वो स्पेस है जिधर हमारे साथ कौन सा इंस्ट्रक्शन स्टोर होगा? वो इंस्ट्रक्शन स्टोर होगा जो कि प्रोग्रामेबल डिवाइस से आए हैं और इसका काम है, इसका काम ये है कि कुछ एक्शन को कंट्रोल करे. ये हमारे साथ स्टोर होगा. सिंपल सा वर्ड है दैट द मेमोरी यूनिट इज वियर द मेमोरी यूनिट इज दिस इज द फंक्शन ऑफ मेमोरी यूनिट. द मेमोरी यूनिट इज where the program containing the control action to be exercised by microprocessor is stored. memory unit kya hote hai? ye hamare sath ek aisa space hai ki hamare sath idhar kya kya store hongi? program store hongi. ye program kya hoga? aise control action pe mushtamil hoga jo ki microprocessor isko use karega. ye isme jidhar store hoga uska naam hai memory unit. And where the data is stored from the input for the processing. और इसका दूसरा काम के इधर हमारे साथ डेटा स्टोर होगा इनपुट का जो कि हम इनपुट से लेंगे. हम इनपुट से डेटा दें तो मेमोरी में स्टोर होगा फॉर द प्रोसेसिंग एंड फॉर द आउटपुट. आउटपुट के लिए और जो डेटा होगा वो इधर हमारे साथ स्टोर होगा. फिर यहाँ से हम क्या करेंगे? आउटपुट पे शिफ्ट करेंगे और इनपुट से जब डेटा हम लेंगे तो पहले इधर आएगा फिर इसको प्रोसेस किया जाएगा. So this is the function of memory unit. समझ आ रही है इसकी? Yes sir. ठीक है? Yes sir. That programmable device हमारे साथ एक ऐसा डिवाइस है जिधर हम प्रोग्राम को डिवेलप करेंगे लेटर लॉजिक जिधर हम लिखेंगे. इसका नाम है प्रोग्रामेबल डिवाइस. प्रोग्रामेबल डिवाइस के बाद है मेमोरी यूनिट. तो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ मेमोरी यूनिट? ये जब हम प्रोग्रामेबल डिवाइस जब प्रोग्रामेबल डिवाइस में हम प्रोग्राम को लिख ले तो इसके बाद इसको आप पीएलसी पे मूव करना चाहते हैं तो ये पीएलसी को जब मूव जाए तो इधर एक यूनिट होगा. इसका नाम होगा मेमोरी यूनिट. इधर ये स्टोर होगा. जब स्टोर होगा तो इसमें क्या चीज होंगी? इसमें जस्ट ये चीज होंगी कि कंट्रोलिंग एक्शन होगा जो कि प्रोसेसर इसको फिर प्रोसेस करेगा. इसमें इनपुट से जो डेटा आएगा वही होगा जो आउटपुट के लिए हम डेटा सेंड करते हैं. ये हमारे साथ इधर होगा. फिर यहाँ से हम आउटपुट पे शिफ्ट करते हैं. दिस इज दी फंक्शन एंड द नेसेसिटी ऑफ मेमोरी यूनिट की क्यों जरूरी है और इसका काम क्या है. नेक्स्ट है इनपुट आउटपुट सेक्शन. इनपुट एंड आउटपुट सेक्शन आर वेयर द प्रोसेसर रिसीव्स इंफॉर्मेशन फ्रॉम एक्सटर्नल डिवाइस एंड कम्युनिकेट इंफॉर्मेशन टू एक्सटर्नल डिवाइस. इनपुट और आउटपुट सेक्शन क्या है? ये हमारे साथ वही सेक्शन है यहाँ से हम क्या करते हैं डेटा लेता है प्रोसेसिंग के लिए और इस पर जब प्रोसेस हो जाए इसके मुताबिक कुछ इंस्ट्रक्शन हम जनरेट करें वो आउटपुट पे सेंड करते हैं. तो दिस सेक्शन इज कॉल्ड इनपुट आउटपुट सेक्शन. एंड ये आपने अक्सर देखा होगा कि इनपुट अलहदा चीज़ होते हैं आउटपुट अलहदा चीज़ होते हैं लेकिन इनपुट और आउटपुट का नाम हमेशा एक जगह आता है. ठीक है? अब इसका यूनिट भी अगर आप इंडस्ट्री पे जाए तो इसका इसमें तरह होते कि ये एक ब्लॉक है इनपुट का और ये आउटपुट का ब्लॉक है. ये एक ही सेक्शन पे उन्होंने लगाए होते कि दिस इज इनपुट आउटपुट सेक्शन. और अक्सर इसका नाम क्या होता है? आईओ सेक्शन. आईओ सेक्शन इसका इस तरह होते आईओ सेक्शन इनपुट आउटपुट सेक्शन. ठीक है? The communication interface is used to receive and transmit data on communication network from or other remote fields. This is the function of communication interface. That communication interface is used for receiving and transmitting the data on communication network from or other remote PLC. एक PLC से किसी दूसरी PLC तक या दूसरी PLC से इस PLC तक जो डेटा आप ट्रांसमिट करना चाहते हैं तो इसके लिए कम्युनिकेशन इंटरफेस यूज होगा और इसके लिए एक कम्युनिकेशन नेटवर्क होगा
जिसके जरिए हम इसको क्या करेंगे, सेंड करेंगे थ्रू कम्युनिकेशन। जो इंटरफेस है, ये इंटरफेस इसका काम क्या है, ये जो कम्युनिकेशन इंटरफेस है इसका काम ये है कि ये हमारे साथ इधर कुछ कम्युनिकेशन नेटवर्क होगा इस, और इधर हमारे साथ कुछ पीएलसी होंगी, तो इस पीएलसी से इस पीएलसी पे डेटा लाना और इस पीएलसी से उस पे डेटा सेंड करना, और तो इसको कंट्रोल करेगा आपके साथ कम्युनिकेशन इंटरफेस। तो इसका काम है दी कंट्रोलिंग ऑफ डेटा एंड ट्रांसमिटिंग ऑफ डेटा एंड रिसीविंग ऑफ डेटा फ्रॉम आर टू अदर डिवाइस। फ्रॉम मीन यहाँ से दूसरी पीएलसी तक सेंड करना, आर फ्रॉम अदर का मतलब है इधर कुछ पीएलसी है इससे इधर पे आना। तो ये वो क्या करेगा, अपनी कम्युनिकेशन इंटरफेस की जगह कम्युनिकेशन नेटवर्क पे डालेगा, कम्युनिकेशन नेटवर्क को इससे इधर आ जाएगा, ये अपने कम्युनिकेशन नेटवर्क से ये इंटरफेस लेगा और इधर इसको आ जाएगा। सो दिस इज द फंक्शन ऑफ कम्युनिकेशन इंटरफेस। कम्युनिकेशन इंटरफेस इज यूज्ड टू रिसीव एंड ट्रांसमिट द डेटा ऑन कम्युनिकेशन नेटवर्क फ्रॉम आर अदर रिमोट पीएलसीज। इन इंटरनल आर्किटेक्चर सो हाउ दे विल वर्क, ये तो हमने कहा कि इस तरह लेगा, इस तरह लेगा, इस तरह लेगा। सो इसका जो इंटरनल आर्किटेक्चर है वो क्या होगा, इसका जो इंटरनल आर्किटेक्चर है वो बहुत इजी होगा क्योंकि आपने पहले से पढ़ा है डीएलडी और इसके बाद आपने पढ़ा है माइक्रोप्रोसेसर, तो इसका समझना आपको बिल्कुल आसान होगा, इसमें बिल्कुल टेंशन नहीं होगी। सो द फिगर 1.7, दिस 1.7 एंड आई हैव नॉट रिटन हियर, बट मैं इस तरह स्क्रीनशॉट अक्सर ले देता हूँ कि इसका जो फिगर का नाम दिया थे, लेकिन इधर वो स्क्रीन शॉट हो थोड़ा अच्छा नहीं रहे, ठीक है। सो द फिगर 1.7 शो द बेसिक इंटरनल आर्किटेक्चर ऑफ पीएलसी। इट कंटेन अ सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू कंटेनिंग द सिस्टम माइक्रो प्रोसेसर। सीपीयू में क्या होगा, माइक्रो प्रोसेसर सिस्टम होगा, मेमोरी इनपुट आउटपुट सर्किटरी। द सीपीयू कंट्रोल एंड प्रोसेस ऑल द ऑपरेशन विद इन पीएलसी। सीपीयू का काम क्या होगा, इस पीएलसी के अंदर इसको ऑपरेशन, इसके लिए कितना फ्रीक्वेंसी दरकार होगा, इसका टिपिकल बिटवीन 1 to 8 मेगाहर्ट्ज़, द 1 हर्ट्ज़ ना वाला, द 1 मेगाहर्ट्ज़ ना वाला, द 8 मेगाहर्ट्ज़ अब और पदी फ्रीक्वेंसी बने दरकार की। लेकिन माइक्रो कंट्रोलर बता सुबह ले 85 ना पर सवानी कई से 11 पॉइंट समथिंग देखो प्रोसेसर पर आगा पो 11.09 समथिंग मानी कार के कन सर क्रिस्टल होम सर रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी क्रिएट हो रहा है। एनीवन फ्रीक्वेंसी के देने के लिए जो ना यूज होता है, हां ये हमारे लिए फ्रीक्वेंसी जनरेट करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको एक फ्रीक्वेंसी दरकार है तो ये देगा। अभी आप एक सब्जेक्ट भी पढ़ेंगे कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जिसमें आप तो कम्युनिकेशन करेंगे, तो कम्युनिकेशन के लिए आप कैरियर यूज करेंगे। सो ये कैरियर क्या होगा, एक सिग्नल होगा जिसका फ्रीक्वेंसी बहुत बड़ा होगा। सो जो इसका फ्रीक्वेंसी बहुत बड़ा होगा तो ये कौन आपके लिए जनरेट करेगा, तो ऑसिलेटर जनरेट करेगा। और ऑसिलेटर आपने पढ़ा है एक्चुअली ऑसिलेटर इन ऑसिलोस्कोप सब्जेक्ट में, हार्टली ऑसिलेटर, कालपिट ऑसिलेटर, क्रिस्टल ऑसिलेटर, ये आपने पढ़ा है, ठीक है। सो इधर ये भी फ्रीक्वेंसी क्या करते हैं, जनरेट करते हैं। सो दिस फ्रीक्वेंसी डिटरमाइन द ऑपरेशन ऑपरेटिंग स्पीड ऑफ द पीएलसी and provides the timing and synchronization of for all element in the system. The information within the PLC is carried by the mean of digital signal. So, इधर हमारे साथ जितने भी communication है वो कितने किसमें digital communication form में है, और PLC का ये जो frequency है ये speed को control करते हैं, इसका timing और synchronization। आप timing और synchronization को जानते हैं क्योंकि हमने इसको data का में थोड़ा बहुत पढ़ा था कि what is mean by synchronization। So,
ये हमारा जो स्ट्रक्चर है, इधर हमारे साथ क्या होगा, ये देखिए दिस इज द एड्रेस बस, ठीक है, एंड दिस इज द कंट्रोल बस, एंड दिस इज द डेटा बस. यू नो दैट द डेटा बस हैज बाई डायरेक्शन एंड द एड्रेस बस इज यूनिडायरेक्शनल. It means that at this bus we, from this bus we can take the data, and on this bus we put the data. From the address bus, we will just only take the address here and here, and it will place the address from CPU. And what is the function of control bus? You have already studied the microprocessor, and there are cycles. साइकिल होता था कि ए टी टी साइकिल को आप कौन से नाम इसको बोलते थे, टी साइकिल, टी स्टेट. आप एक टी स्टेट में एक काम करता था कि फॉर एग्जाम्पल आप इस तरह लिख दे कि मूव ए बी, डेटा ए पे मूव करे, तो इस तरह नहीं होता था कि डायरेक्ट इससे मूव हो जाता. ये आपके साथ कुछ सिक्स की स्टेट में ये सारा प्रोसेस होता था. तो एक स्टेट में आपके साथ रीडिंग होता था, दूसरे में इसको इनेबल करता था, दूसरे में इनेबल करता था, डेटा शिफ्ट होता था, ठीक है. तो इनेबलिंग सब कुछ होता है टी स्टेट. तो ये आपके साथ क्या कौन कंट्रोल करते हैं, कंट्रोल बस, ठीक है. और इसमें ये क्लॉक लगा होता है, क्लॉक क्लॉक इसलिए होता है ताकि सिंक्रोनाइजेशन आ जाए. और ये सेम वही है, ये देखिए बैटरी, बैटरी मीन पावर सप्लाई, यूजर प्रोग्राम, प्रोग्राम रैम, ये हमारे साथ वही रैम है जो फॉर एग्जाम्पल लैपटॉप से हम जो डेटा इसको इंसर्ट करते हैं, प्रोग्राम लिख देते इसमें, तो ये हमारे साथ ये गया. दिस इज द सिस्टम रोम. रोम का मतलब है रीड ओनली मेमोरी. ये वही फॉर एग्जाम्पल इधर ये क्या करेगा, इधर इधर कुछ डेटा होगा, ये अपना डेटा इस पे इंसर्ट कर देगा. तो इधर आपके साथ क्या जाएगा, ये देखिए डेटा किसकी रैम में आ सकता है, ठीक है. और अगर ये इसके रैम में आ सकता है ताकि इसको हम क्या करें, प्रोसेस करें. तो ये एक है यूजर रैम. यूजर रैम का मतलब है हमारे पीसी का. और ये रैम हमारे साथ कौन सा रैम है, ये इसका इंटरनल मेमोरी है. अभी जो हमने कहा प्रोग्रामेबल डिवाइस एंड मेमोरी यूनिट, तो ये हमारे साथ एक मेमोरी यूनिट हो, ये है. इधर हमारे साथ डेटा इससे इधर आएगा. जब इसमें इधर आ जाएगा तो इसका मतलब इसके मुताबिक फिर रन हो जाएगा. और ये रैम में इसके आता है कि फॉर एग्जांपल अगर ये रोम में आता है तब तो फिर मसला होता था. ये रैम में क्यों आता है, इसका थोड़ा बहुत आप एक्सप्लेन कर सकते हैं. शाबाश. रैम को हम इसमें जो प्रोग्राम होते हैं इसको हम चेंज कर सकते हैं रैम में, और रोम में चेंज नहीं कर सकते, ठीक है. तो इसलिए कि यूजर प्रोग्राम से हमने इधर हमने कुछ प्रोग्राम लिख लिया, ये हमारे साथ इधर आ जाएगा. तो ये रैम में फॉर एग्जांपल अभी आपने कुछ दूसरा लेडर लॉजिक प्रोग्राम बना दिया, अभी इसको बर्न करना चाहते, इसका मतलब है आप इसको रिमूव करना चाहते हैं, तो ये आसानी से रिमूव हो जाएगा क्योंकि ये रैम में ये ओवर राइट हो जाए हो सकते हैं, ठीक. तो ये इसका सेम है सीपीयू है, ठीक है, जो जो कि वही काम करता था. और ये आपके साथ आउटपुट है, और ये हमारे साथ के इधर रोम है. तो इसका मतलब ये है कि इधर हमारे साथ परमानेंटली जो डेटा स्टोर करना चाहते हैं कुछ एड्रेसेस, एड्रेस बस ये इसके साथ कम्युनिकेशन करते हैं, ठीक. अगर इनपुट यो खास एड्रेस दे, आउटपुट यो खास एड्रेस देना, या था सुबह बदी की उमंग वही टाइमर, टाइमर वो खास एड्रेस ही, ठीक. शो इधर हम टाइमर यूज करेंगे ए ए के साथ कुछ, तो ए डॉट फाइव आपके साथ हो जाएगा, तो इसका एक अपना एड्रेस होगा. ये एड्रेस किधर होगा, ये रैम में नहीं होगा, ये रैम रोम में होगा, ठीक है. सो इस रोम में ये के इधर स्टोर है, तो इससे डेटा भी बस डेटा पे आ सकते हैं. जब बस डेटा पे आ जाए तो ये इधर सी पी यू इसको प्रोसेस कर सकते हैं. सो इधर आपके साथ काउंटर होते हैं, टाइमर होते हैं, फ्लिप फ्लॉप्स होते हैं, फ्लिप फ्लॉप से तो रजिस्टर बन रहे, रजिस्टर ऑपरेशन होते हैं,
तो सब हर एक का अपना जो डेटा होता है, एड्रेस होता है, वो इधर स्टोर होते हैं, क्योंकि एड्रेस बस के जरिए इससे हम कम्युनिकेशन भी कर सकते हैं। और ठीक है, ये आपके साथ हो गया इनपुट आउटपुट यूनिट, इनपुट आउटपुट यूनिट दोनों इधर हम यूज करते हैं, इनपुट आउटपुट। ठीक है, अभी ये देखिए इनपुट आउटपुट, अभी मैंने आपको बताया कि इनपुट आउटपुट को हम एक ही यूज करेंगे, इसका मतलब नहीं कि एक जगह से इनपुट देंगे आउटपुट। ठीक है, तो इनपुट आउटपुट हमारे साथ एक यूनिट होगी, इस पर इनपुट का डेटा हम ले सकते हैं और आउटपुट का डेटा हम दे सकते हैं, इसलिए हम इसको रीड राइट ऑपरेशन करते हैं ना, रीड राइट। सो ये हमारे साथ कुछ इनपुट है, सो इनपुट से कुछ डेटा इस तरह बफर पे आ जाएगा इधर, तो ये इनपुट डेटा पे आ सकते हैं। इधर अगर कुछ डेटा आप दे दी तो ये इसको लेच और ड्राइवर आउटपुट पे डेटा सेंड कर सकते हैं। ठीक है, सो दिस इज द इनपुट आउटपुट बस। सो दिस इज द मेन इंटरनल सर्किटरी ऑफ योर ब्लॉक डायग्राम दैट हाउ द पीएलसी विल वर्क। और इसको हम इतना डिटेल से हमने तो बहुत डिटेल से अभी भी पढ़ा, लेकिन क्योंकि ये तो अगर इसको हम मजीद सारा कुछ और भी पढ़े तो इसका मतलब बिहेव लाइक माइक्रो प्रोसेसर, और माइक्रो प्रोसेसर आपने पहले से पढ़ा है। सो इधर हम हमारा काम क्या होगा, हमें अभी जानना होगा कि पीएलसी क्या है, पीएलसी का इंटरनल स्ट्रक्चर आपको समझ आ गया। इसके बाद फिर हम जाएंगे कि पीएलसी में आप कोडिंग भी कर सकते हैं और साथ साथ में लिनक्स लॉजिक प्रोग्राम भी डिवेलप कर सकते हैं। तो हम इसको की तरफ जाएंगे और फिर इसमें हम मेन लेडर लॉजिक पढ़ेंगे कि लेडर लॉजिक है, फिर इसे हम प्रैक्टिकल्स करेंगे ताकि हम एक प्रैक्टिकली कुछ सिनेरियो को क्या करें, कंट्रोल करें, न कि इनके पीछे हम पड़ जाए कि सीपीयू क्या है, इसमें अंदर ये, इसमें अंदर ये। ठीक है, तो ये ऑलरेडी आपको मालूम है सीपीयू आप क्या चीज़ होते हैं, दो तीन सब्जेक्ट्स में आपने पढ़ा है। ठीक है, सो दी CPU the internal structure of CPU depends on the microprocessor concerned. In general the CPU have following. कहने का मतलब ये है कि इसमें आप कौन सी सीरीज का फील्ड से यूज करते हैं, तो इसके मुताबिक इसमें अपना सीपीयू लगा होगा, इसमें सीपीयू का इन्हिसार है माइक्रोप्रोसेसर पे। अगर आप 8085 है तो 8085 का भी है, कोई भी यूज नहीं करता, 8086 है, 8088 आया है। ठीक है, सो ये प्रोसेसर बड़े बड़े अच्छे अच्छे प्रोसेसर इसमें होंगे। ठीक है, द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ सीपीयू डिपेंड्स ऑन माइक्रोप्रोसेसर कंसर्न। जी सर, स्क्रीन ब्लैक शो सर। अभी क्लियर है? जी सर, अभी ठीक है। सो द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ सीपीयू डिपेंड्स ऑन माइक्रो प्रोसेसर कंसर्न। इन जनरल सीपीयू हैव फॉलोइंग, जो भी सीपीयू होगा तो इसमें ये चीजें कन्फर्म होंगी और इसका जो मजीद स्ट्रक्चर है वो प्रोसेसर पे डिपेंड करते हैं। इसमें टू सीपीयू जनरली टू कंटेंट्स होते हैं, एक सीयू कंट्रोल यूनिट और एक होते हैं अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और सी यूनिट, इन दोनों को हम कहते हैं सीपीयू। क्योंकि इधर कंट्रोल बस था ना, तो इस कंट्रोल बस कौन कंट्रोल करते हैं, ये सीपीयू का सीयू कंट्रोल करते हैं। ठीक है, और एएलयू का क्या होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, इधर हमारा अर्थमेटिक का जो ऑपरेशन होते हैं, लॉजिक का जो ऑपरेशन होते हैं, हमारे लिए ये करते हैं। सो द मेन सीपीयू कंटेन टू ब्लॉक्स, वन इज सीयू एंड वन इज एएलयू। द सीयू मेन कंट्रोल यूनिट एंड इट कंट्रोल the operation through control bus, and ALU perform the arithmetic and logic operation in PLC. So when sometimes you find some instruction about the arithmetic and logic, so they will pass to ALU and ALU will be processed for him. So the arithmetic logic unit ALU that is responsible for data manipulation and carrying out arithmetic operation in addition, subtraction, in logic operations such as AN, R, NOT, XUR, etc. These functions will be done through PLC. Memory term means register located within the microprocessor.
have stored the information involved in the programming execution. जब आप कोई प्रोग्राम एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो इसमें कुछ प्रोग्राम स्टोर होंगे, ये कुछ प्रोग्राम स्टोर होंगे, ये प्रोग्राम रजिस्टर में स्टोर होंगे, तो इसके लिए ये मेमोरी में ये रजिस्टर जहाँ ये डाटा स्टोर होता है, ठीक है. कंट्रोल यूनिट दैट इज यूज्ड टू कंट्रोल द टाइमिंग ऑपरेशन. The buses. The buses are the path used for communication within the PLC. क्योंकि इसके जितनी भी है वो हमने पढ़ लिया कि इंटरफेस कम्युनिकेशन डिवाइस ये क्या चीज होते, लेकिन बसेस के बारे में अभी तक हमने नहीं पढ़ा. सो बसेस क्या होते हैं? The buses are the path used for communication within the PLC. The information is transmitted in binary form. That is a group of bits. बसेस का क्या मतलब है? ये पाथ होते हैं फॉर कम्युनिकेशन विद इन PLC. PLC से एक से दूसरे पोर्शन पर जब आप डेटा सेंड करना चाहते हैं तो इसके लिए जो पाथ प्रोवाइड करते हैं वो आपके साथ बसे थे. फॉर एग्जाम्पल अभी हमने ये कहा कि फॉर एग्जाम्पल यूजर रैम से मैं डेटा रैम पे डेटा लाना चाहता हूँ तो क्या करेगा? अपना डेटा इस डेटा बस पे डाल देगा. ये डेटा बस पे डेटा होगा तो ये इससे क्या करेगा? लेगा इनपुट. इनपुट से उसने डेटा लिया तो इनपुट यूनिट में आ गया. इसने डेटा बस पे डाल, ठीक है, तो रैम पे आ गया. अभी रैम रैम में सो ये जो सीपीयू है उसको कुछ इंस्ट्रक्शन लेंगे और इसे डेटा ऑपरेशन. सो सिंपल मीन दैट द बसेस आर द पाथ यूज फॉर कम्युनिकेशन विद इन पीएलसी. द इंफॉर्मेशन इज ट्रांसमिटेड इन बाइनरी फॉर्म. दैट इज द ग्रुप ऑफ बिट्स विद द with a bit being a binary digit either 0 or 1 indicating an up state. The term word is used for the group of bits consisting of constituting some information. It is consisting, theek hai, isko hum theek karenge. Consisting some information. The bus, thus a 8-bit word might be a binary number sub like this. Each a bit is communicated simultaneously along its own parallel wire. You know that there are some parallel or serial, so they will be sent parallelly. The data bus carries the data used in the processing done by the CPU. The microprocessor term as being 8-bit has an internal data bus that can be handle 8-bit number. It can thus perform the operation between 8-bit. It means that when you use the 8-bit, it means the processor will be 885 of one microprocessor. So it can thus perform the operation between the 8-bit number and deliver the result of 8-bit value. कहने का मतलब कि 8-bit का जितने भी डेटा होगा तो सारा प्रोसेस 8-8 में करेंगे, ठीक है. And the address bus is used to carry the address. This is the function of data bus. And what is the function of address bus? The address bus is used to carry the address of memory location so that each word can be located in memory. Each memory location is given a unique address. Simple सी बात है कि address bus हमारे साथ address को carry करता है, क्योंकि memory location को show करते हैं. और each word में हमारे साथ क्या हो जाएगा? एक specific memory location होगा. और every memory location is given by unique address. हर एक अपना unique address होता है. Unique address आपको data काम से मालूम है कि हर एक address क्यों unique होनी चाहिए. The control bus carries the signals used by the CPU for controlling. There are three type of bus: data bus, address bus, and control bus. So the data bus is used to carry the data, and address bus is used to carry the address. The data bus is 8-bit. The address bus is how bit?
16 bit. The control bus is also 16 bit and carries the signals used by the CPU for control, such as the information memory device, whether they have received data from input or output, and carry the timing signal used for synchronization. So controlling का काम है synchronization के लिए. For example, input से कुछ data आया है तो इसको अभी कैसे input unit में हम क्या करेंगे, send करेंगे. For example, यहाँ से हमने कुछ data लेना है तो इसको कुछ instruction आनी चाहिए. तो इस instruction के जरिए क्या करेगा ये, इसके मुताबिक ये data लेगा, ये भी data देगा तो इसके मुताबिक ये क्या करेगा, इधर आ जाएंगे. फिर ये यहाँ से इधर आने के लिए कुछ कंट्रोल सीक्वेंस ही जनरेट करेगा, तो वही सीक्वेंस के मुताबिक किया जाएगा. इस तरह नहीं कि सारा डायरेक्ट डेटा इस तरह आ जाएगा. कंट्रोल बस का अपना काम है, ये कंट्रोल करेगा कि अभी इनपुट इनपुट आउटपुट यूनिट है ये, इससे डेटा ली या ना ली, क्योंकि पहले से उसने इस बस पे डाला है. ठीक है, बस पे डाटा मौजूद है लेकिन ये इनपुट से डेटा नहीं लेता. तब लेगा जब इसको कंट्रोल बस इसको कुछ कमांड दे दी. उसने कमांड दिया, जब उसने कमांड दिया तो उसने डेटा ले लिया. जब डेटा ले लिया तो उसने डेटा बस पे ले लिया. फिर उसने इस रैम को कमांड दिया, उसने इसे डेटा ले लिया. ठीक है, इसके बाद प्रोसेसर थे, उसको कमांड दिया, उसने उसको कहा कि मुझे डेटा दे, उसने डेटा बस पे डाल दिया. इसके बाद उसको इधर आ गया, इसने प्रोसेस किया, दोबारा से इधर आ गया. जो भी हो, जितना भी प्रोसेस है तो कंट्रोल बस के थ्रू किया जाएगा. जो कंट्रोल बस के जरिए इसको इंस्ट्रक्शन सेंड हो जाएगी कि अभी आपने ये करना है, अभी ये आपको कंट्रोल करते. और इसके लिए जब डेटा होनी चाहिए तो डेटा बस के जरिए हम डेटा लेंगे, और एड्रेस को एड्रेस बस के जरिए लेंगे. ठीक है, सो द सिस्टम बस इज यूज्ड फॉर द कम्युनिकेशन बिटवीन द इनपुट एंड आउटपुट पोर्ट. एक में है सिस्टम बस, इट इज यूज फॉर कम्युनिकेटिंग द इनपुट आउटपुट बस डायरेक्टली. इनपुट आउटपुट सिस्टम बस, इनपुट आउटपुट सिस्टम बस, डेटा बस, एड्रेस बस. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ इनपुट हब, यू हैव स्टडी. डेटा रैम, वी हैव स्टडी. सिस्टम रो, अभी इसको हमने थोड़ा डिस्कस किया. क्लॉक फॉर सिंक्रोनाइजेशन एंड सीपीयू प्रोसेसर, दिस इज द यूजर प्रोग्राम रेल. समझ आ रही है? मेमोरी जी, मेमोरी द टू ऑपरेट द पीएलसी सिस्टम देयर इज अ नीड फॉर द एक्सेस द डेटा टू बी प्रोसेस एन इंस्ट्रक्शन दैट इज द प्रोग्राम व्हिच इन्फॉर्म इट हाउ द डेटा इज बी प्रोसेस्ड. ठीक है, टू ऑपरेट द पीएलसी सिस्टम देयर इज अ नीड फॉर it to access the data to be processed. जो भी डेटा है इसको प्रोसेस करना है, इसको इसको तक रसाई होनी चाहिए. एंड इंस्ट्रक्शन, इसके लिए जो कुछ रसाई यहाँ तक आप कैसे रसाई हासिल करेंगी, सो दैट इज द प्रोग्राम. ये हमारे साथ प्रोग्राम है, तो क्या करेंगी जो कि इससे डेटा डेटा हासिल करना, इसको प्रोसेस करना, ये हमारे साथ प्रोग्राम काम करेगा. विच इन्फॉर्म दैट हाउ द डेटा इज टू बी प्रोसेस. बोथ आर स्टोर इन पी एल सी मेमोरी फॉर एक्सेसिंग ड्यूरिंग द प्रोसेसिंग. There are several memory elements in PLC. One is read-only memory, gives the permanent storage for the operation operating system in fixed data used. देखिए fixed data ये कहता था मुझे कि the control the कम जी बादे कि सासा switchune वगैरह जी दागो address इसलिए याद आ रहा है कि बादे कि the आउटपुट एड्रेस شو देखे जमे सारा द टाइमर شو रजिस्टर شو ندہ بدی کسی سٹو اور رینڈم ایکس یوز فار یوزر پروگرام اس پاک شکم پروگرام تھی لیکن اگر پارے بے من سکو ریم یوز تو ٹھیک تھا. رینڈم ایکس میموری از یوز فار ڈیٹا, دس از ویئر دی انفارمیشن از سٹور ان سٹیٹس دی انپٹ آؤٹپٹ ڈیوائس. جدی متعلق انپٹ آؤٹپٹ ڈیوائس وچ سکے کار کے او دا منگ سکو لے سٹور کو لے شو کلا او کہ یو کو کلا او کہ بل پروگرام ورا چو دا خپل مطابق وا پی ایل سی سکو جوړو. اکثر جم سدی سی ایمبیڈڈ کنٹرول, دیر ار انادر کنٹرول اس کار ایمبیڈڈ کنٹرول. ایمبیڈڈ کنٹرول کا یہ ہم سر کرتے ہیں کہ ایک سپیسیفک پروگرام ہوتا ہے پی ایل سی کا, وہ جس جس کا بھی ہو, لیکن ہم اس میں برن کرتے ہیں پھر وہی سپیسیفک کام کرتے ہیں. اس میں جو تھوڑا بہت ایرر آ جائے تو اس کے مطابق اس کو ہم چینج کر سکتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ یونیورسل پی ایل سی نہیں ہوتا کہ اس میں ہم جو بھی پروگرام کر رہے ہیں. और लेफ्ट पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या करेंगे, ऐसी पी एल सी यूज करेंगे जिसको हम क्या करें दोबारा इसमें उसमें भी काम कर सकते, लेकिन हमने इसको थोड़ा लिमिट किया है.
एग्जाम्पल आपकी जो दोस्त गई थी पिछली वीक पिशावर, तो इधर उसकी कुछ लेब्स थी, तो इस लेब्स में उसकी ये वेंट टरबाइंस और इसकी उसके फिर टू किस्म थे, टर्बुलेंट एंड टर्बुलेंट फ्लो एंड स्ट्रीम लाइन फ्लो, तो इसको कंट्रोल करने के लिए और इसको उनके इसका इफेक्ट क्या है, इसका इफेक्ट क्या है, इसके लिए उनकी अपनी अपनी टर्बाइन होती थी, तो इसको कंट्रोल करने के लिए उन्होंने एम्बेडेड पीएलसी सिस्टम बनाया था, अमेरिका वाले ने यूएसए वाले ने उसके लिए बनाया था और उधर इंस्टॉल था, तो इसके जरिए उनको समझा देती। फिर मैंने उससे पूछा कि ये जो आपके पीएलसी है इस तरह अपील सी है कि हम इस पे और आप कुछ काम कर सकते हैं नहीं, या इसके लिए महसूस है? उसने कहा नहीं, इसके लिए सिर्फ महसूस है। सो द इनपुट आउटपुट यूनिट, द इनपुट आउटपुट यूनिट प्रोवाइड द इंटरफेस बिटवीन द सिस्टम एंड आउटपुट एंड आउटसाइड द वर्ल्ड, अलाउ अलाउइंग फॉर द कनेक्शन टू मेड थ्रू इनपुट आउटपुट चैनल टू इनपुट डिवाइस सच एज सेंसर एंड आउटपुट एज मोटर एंड सोलेनोइड्स। इनपुट का आउटपुट का क्या मतलब है? ये मतलब कुछ सेंसर होंगे, इससे हम कुछ डेटा लेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमने इस तरह एक सेंसर लगाए अपने रूम पे कि या फॉर एग्जाम्पल हमने एक वेडिंग हॉल है, वेडिंग हॉल में हमारे साथ खाने का जगह है, हमारे साथ जस्ट 60 बंदों का खाने का बंदोबस्त है, मजीद नहीं है। तो हम इस तरह करते हैं कि एक सेंसर लगाते हैं, जित 60 बंदे जब भी एंटर हो जाए तो ऑटोमेटिकली डोर हमारे साथ जो क्लोज हो जाएगा। सो ये सेंसर से कुछ डेटा लेंगे, इसके मुताबिक काउंटर अपना प्रोसेस करेगा, जब 60 पूरा हो जाएगा तो मोटर को क्या करेगा, ऑपरेट कर देगा और अपना ये जो डोर है वो क्या करेगा, क्लोज हो जाएगा। सो दिस इज द इनपुट आउटपुट सिस्टम, ठीक है। सो दिस इज द ऑल अबाउट इंट्रोडक्शन टुवर्ड पीएलसी हार्डवेयर, दैट व्हाट इज पीएलसी एंड हाउ द पीएलसी इज मेड फ्रॉम और व्हिच टाइप ऑफ कंपोनेंट्स एंड what is the function of each component. In coming class we will study that the PLC programming methods and rules, that how, for example, sabse pehle aapko rules aani chahiye, that what is the rule when we do program in the PLC. agar aapko rules nahi aate to fir aap coding galat karenge, iska jo later logic hoga, idhar coding hum nahi karenge, later logic use karenge, तो ये आप फिर इसको नहीं कर सकती, ठीक है। ओके सर, इट इज रिकॉर्डिंग दैट सेटिंग फास्ट।